कफ में खून आने की सच्चाई सामने लाना, ये जितना आप सोचते हैं उससे ज़्यादा सीरियस हो सकता है। आइए समझते हैं कि इसका सच में क्या मतलब है। जब आपको खांसी में खून दिखता है तो इसका मतलब हो सकता है कि आपके फेफड़ों या एयरवेज में कोई सीरियस प्रॉब्लम है। कॉमन कारण है ट्यूबरकुलोसिस, फेफड़ों के इन्फेक्शन या फिर लंग कैंसर भी। अगर आपको बुखार, कमजोरी या वजन कम होने जैसे लक्षण भी हैं तो ये टीबी का संकेत हो सकता है। ब्रोंकाइटिस, निमोनिया या अंदरूनी चोट जैसी कंडीशंस भी इसकी वजह हो सकती है। इंतज़ार मत कीजिए, तुरंत डॉक्टर के पास जाकर टेस्ट करवाइए। हेल्थ से जुड़ी और टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें।